नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल आरोग्य आयुर्वेद में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम छींक कम करने के घरेलू उपाय और आयुर्वेदिक दवाएं जानेंगे। तो देखिए, छींक आना वैसे तो एक बेहद ही सामान्य प्रक्रिया है और हम सभी को छींक आती है, लेकिन कुछ लोग अत्यधिक छींक से काफी परेशान रहते हैं। जैसे कि सुबह उठते ही छींक पे छींक आना, किसी वस्तु से एलर्जी है तो छींक आना, धूल धुआं कहीं दिखा तो छींक आना, और इतनी छींक आती है कि आदमी परेशान हो जाता है और इसके लिए वो कई बार कई प्रयास करता है, लेकिन उस प्रकार से उन्हें फायदा नहीं होता है। तो आज हम आपको कुछ बेहद आसान घरेलू उपाय और आयुर्वेदिक दवाएं बताने वाले हैं, जिससे कि आप अपनी इस परेशानी पर नियंत्रण पा सकते हैं और इसमें आराम प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ घरेलू उपाय जानेंगे, तो इन्हें आप कहीं लिख लीजिए, क्योंकि इतने आसान और प्रभावी घरेलू उपाय आपको अन्य जगह नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा घरेलू उपाय है वो क्या है? अदरक। हमको क्या करना है? 1 चम्मच अदरक के रस में आधा चम्मच गुड़ मिलाना है और फिर इसका हमें दिन में 2 बार सेवन करना है। ऐसा हम कुछ समय तक करेंगे, देखेंगे कि हमारी जो छींक आने की जो क्रिया है उसमें काफी कमी आएगी। अब जो हमारा दूसरा घरेलू उपाय है वो है दालचीनी। हमको क्या करना है? 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच तो शहद डालना है और आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर डालना है और फिर इसका हमको सेवन करना है। आप ऐसा कुछ समय तक करिए तो आप देखेंगे कि आपको जो छींक की परेशानी है उसमें आपको आराम मिल जाएगा। तीसरा जो हमारा उपाय है वो है हींग। हमको क्या करना है? मानिए हमको काफी छींक आ रही है और हम परेशान हो रहे हैं, तो हम क्या करें? हींग का टुकड़ा लें और उसे सूंघें। जब हम हींग की गंध को सूंघेंगे तो हमें काफी आराम मिलेगा। ऐसा आप कुछ समय तक निरंतर भी कर सकते हैं, तो जिससे आपको आपकी छींक की परेशानी में आराम मिल जाएगा। अब जो हमारा छोटा घरेलू उपाय है वो है पुदीना। हमको क्या करना है? उबलते हुए गर्म पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालनी है और जब हम उन कुछ बूंदों को डाल देंगे तो उसके बाद हमें फिर उसकी भाप लेनी है। जब हम ऐसा करेंगे तो हमें काफी आराम मिलेगा। इसके बाद हमारा जो पांचवा घरेलू उपाय है वो है लहसुन। हमको क्या करना है? 3 से 4 लहसुन की कलियों को पीसना है और उनको पानी में उबालना है। अच्छे से उबालने के बाद में उस पानी को हमको छानना है और फिर हमको उसको पीना है। ऐसा हम दिन में 1 से 2 बार कर सकते हैं। ऐसा हम करेंगे तो हमें हमारी छींक की जो परेशानी है उसमें काफी आराम मिलेगा। तो ये 5 बेहद आसान कुछ घरेलू उपाय हैं, जिन्हें आप अपनाकर अपने को छींक की परेशानी जो हो रही है उसमें आराम प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए, ये ऐसे उपाय हैं जो अगर मानिए आपको तत्काल आराम चाहिए, जैसे कि आपको छींक ज्यादा आ रही है तो भी आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप छींक से परेशान हैं तो भी आप इनका निरंतर जो है सेवन कर सकते हैं। तो आपकी जो परेशानी है इसमें आपको आराम मिलेगा। देखिए, ये जो है आयुर्वेदिक उपाय हैं, घरेलू उपाय हैं। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार किया और आपको आराम मिल गया। इसको आप कुछ समय तक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो परेशानी है उसमें आराम आपको मिल जाएगा। आइए तो अब हम छींक की आयुर्वेदिक दवाएं जानते हैं। तो देखिए, वैसे तो छींक बहुत ही सामान्य प्रक्रिया है, आपके कुछ घरेलू उपायों से इसमें आराम आ जाता है, लेकिन फिर भी अगर आपको परेशानी हो रही है तो हम आपको कुछ आयुर्वेदिक दवाएं बता रहे हैं, जिनका सेवन करने से आपको आपकी छींक की जो परेशानी है इसमें आराम मिल जाएगा। तो इसमें सबसे पहली जो आपकी दवा आती है वो आती है आपकी हरिद्रा खंड। तो देखिए, हरिद्रा खंड जो है ना, आपके एलर्जी के लिए बहुत ही अच्छी दवा होती है। ये आपको किसी प्रकार की एलर्जी हो, जैसे कि मानिए आपके शरीर में चकते उठते हो, आपको जो है खुजली की समस्या हो, आपको छींक आने की समस्या हो, इन सभी में आराम करती है। इसको आप सुबह शाम 1-1 चम्मच दूध के साथ ग्रहण कर सकते हैं। दूसरी जो हमारी दवा आती है वो आता है हमारा षड बिंदु तेल। तो देखिए, आपको करना क्या है? 2 से 4 बूंदें आपको आपकी नाक में डालनी है। ऐसा आप करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो परेशानी है इसमें आपको आराम मिल जाएगा। तीसरी जो इसमें हमारी दवाई आती है वो आती है हमारी सीतोपलादी चूर्ण। तो देखिए, ये जो चूर्ण है ना, आयुर्वेद का बहुत ही बेहतरीन एक चूर्ण होता है। ये आपको खांसी, सांस, एलर्जी सभी में काफी आराम करता है। इसको आप शहद के साथ सुबह शाम सेवन करिए तो आपको काफी आराम मिलेगा।
लेकिन एक बात ध्यान दें, जब आप इसका शहद के साथ सेवन करें तो कम से कम आधे घंटे तक कुछ खाए पिए नहीं, तो आपको और जल्दी आराम मिलेगा। अब हमारी जो चौथी दवाई आती है वो है लक्ष्मी विलास रस नारदीय। ये आप ध्यान रखें, नारदीय वाली आपको ग्रहण करनी है। इसको आप सुबह शाम गर्म पानी के साथ ग्रहण करें तो आपको काफी आराम मिलेगा। इसके बाद हमारी जो पांचवी दवाई आती है वो आती है व्योशादी बटी। तो ये भी आपके इस परेशानी में काफी आराम करती है। इसको आप गर्म पानी के साथ ग्रहण कर सकते हैं और इसे आप चूस भी सकते हैं। आप इसका निरंतर सेवन करेंगे तो आपकी जो परेशानी, आपको काफी आराम आ जाएगा। तो ये 5 आयुर्वेदिक दवाएं हैं जो आपकी छींक में आपको काफी आराम करेंगी। लेकिन ध्यान दें, ये पांचों एक साथ नहीं लेनी है। आप इनमें से किसी एक का सेवन कर सकते हैं, और अगर आपको ज्यादा परेशानी हो रही है तो आप शीतोपलादी चूर्ण और इसके साथ में लक्ष्मी विलास रस या व्योशादी बटी ऐसे कॉम्बिनेशन मिला के सेवन कर सकते हैं। तो इससे आपको काफी आराम मिलेगा। ये आयुर्वेदिक दवाएं हैं, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन ये थोड़ा समय लेती हैं। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार ली, 2 बार ली, 1 खुराक ली, 2 खुराक ली और आपने की आराम नहीं आया और आपने की छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। थोड़ा समय लगता है क्योंकि आपकी परेशानी को जड़ से काटती है। तो इसलिए धैर्य रख के इनका सेवन करें तो आपको जो आपकी अत्यधिक छींक आ रही है, इस परेशानी में आपको आराम मिल जाएगा। तो आज हमने आपको छींक आने के घरेलू उपाय और आयुर्वेदिक दवाएं बताई। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी ये आप हमें अवश्य बताएं। अगर आप किसी परेशानी, किसी बीमारी या किसी आयुर्वेदिक दवा के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें अवश्य बताएं। हम उस पर वीडियो बनाकर आपको जानकारी उपलब्ध करवाएंगे। हमारा उद्देश्य ही बेहद सरल शब्दों में आपको जानकारी उपलब्ध करवाना है। अगर आप अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल के साथ अवश्य जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए ताकि बेहद आसान शब्दों में आप जानकारी प्राप्त कर सकें। हम आगे भी ऐसी वीडियो बनाकर आपको जानकारी उपलब्ध करवाते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।